Hi and a very good evening to all of you. Welcome back to our session of Daily Current Affairs. I hope your preparation is going on in full swing as there is very little time left for your phase one examinations. And right now you should be focusing on maximizing your scores in mock tests, right? And minimizing all the errors. आप रिवाइज करते रहिए जो भी आप पढ़ रहे हो एंड ट्राई टू मैक्सिमाइज योर सेक्शन कट ऑफ इन मॉक्स. गेट इन टच विद आवर मेंटर्स इन द डिस्कशन फोरम एंड यू नो रिजॉल्व ऑल योर क्वेरीज. डाउनलोड द एडमिट कार्ड विच इज़ नाउ बीइंग मेड अवेलेबल टू ऑल ऑफ यू ऑन द आरबीआई वेबसाइट. एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए, सेंटर के बारे में पहले से ही पता करके रख लीजिए एंड स्टार्ट राइटिंग मॉक टेस्ट एट द टाइम स्लॉट ऑफ योर एग्जामिनेशन. अगर आपका मॉर्निंग शिफ्ट में हो रहा है तो राइट द मॉक टेस्ट एंड दैट यू नो सो एज टू गेट इन द हैबिट ऑफ इट एंड ऑल्सो दैट यू डोंट गेट नर्वस व्हेन यू रीच द एग्जाम सेंटर टू राइट द टेस्ट. सो ऑल दीज फैक्ट्स आर देयर. ऑल्सो इफ यू आर वेरी वेरी कॉन्फिडेंट अबाउट योर फ्रेज वन एग्जाम एंड यू थिंक दैट यू विल क्लियर इट and you think that your writing skills need a lot of practice, so let me tell you, there is hardly any time between phase 1 and phase 2 examination. So right now is the right time to grab this opportunity. Hamara descriptive writing ka course hai, you can check this out. It is now being made available to all of you at 50% off, that is ₹6,000, and you will have a good amount of test from each of the subjects that are asked in the phase 2 examination from English, ESI and FNM. We will train you, we will guide you in your writing skills on how to write the descriptive paper correctly. So do check out the course and don't leave any stone unturned. Okay, and also download our preparation app to save your time and get access to all the exam and study related material in one single app from our Google Play Store. Okay, so let's start with the very first question of the day, which is related to proton exchange membrane electrolyzer. So aise science and technology ke questions aate hain jisme aise complicated words it can be used, so aapko ghabrana nahi hai aise questions se. You have to have faith in your preparation, you have to believe in the knowledge that you have gained so far. Trust your mind, trust your knowledge at that particular point of time. Agar aapne spotlight revise kiya hai, agar aapne monthly magazines revise kiye hai, if you have covered sufficiently, given well enough time to your revision of daily current affairs, you will immediately get to the right answer. You do not have to get scared by these scientific terms. Aapse meaning nahi, sirf MCQ pucha ja raha hai. So the question here is asking you, कौन सी कंपनी ने कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड किया है. Which of the following companies has awarded a contract to set up one of the largest proton exchange membrane electrolyzer in India? So largest proton exchange membrane electrolyzer India का गेल ने सेटअप किया है. That is गेल इंडिया लिमिटेड. यू ऑल नो इट इज़ वन ऑफ द 10 सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस जिसको महारत्न का स्टेटस दिया था गवर्नमेंट ने इन द ईयर 2013. And it basically works in, it is an explorer and producer of, you know, petroleum and natural gas and petrochemical products in the country. So, एक proton exchange membrane electrolyzer का project गेल ने contract sign किया है under National Hydrogen Mission. The complex will be situated in the Guna district of Madhya Pradesh. And what is proton exchange membrane? It is nothing but a fuel cell. Ek fuel cell hota hai that produces hydrogen through electrolysis. Hydrogen is basically produced through the process of electrolysis only. Proton exchange membrane ek fuel cell hota hai that produces hydrogen and usually it is used in transport vehicles. Iska maximum use transport vehicles mein zyada hota hai. And the project aims to produce 4.3 metric tons of hydrogen per day. Now this is very very significant kyunki national hydrogen mission ka aim kya hai to produce 5 million tons of green hydrogen by 2030. Now is that an overestimated amount? Let me tell you, National Hydrogen Mission was first introduced in the Union Budget of 2021. 2021 में नेशनल हाइड्रोजन मिशन को इंट्रोड्यूस किया गया एंड इट एम्स टू मेक इंडिया अ ग्लोबल प्रोड्यूसर एंड एन एक्सपोर्टर अ नेट एक्सपोर्टर ऑफ हाइड्रोजन फ्यूल टू द वर्ल्ड. व्हाई इज हाइड्रोजन फ्यूल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट? इट एक्ट्स एज अ स्ट्रॉन्ग सब्स्टिट्यूट फॉर इलेक्ट्रिक व्हीकल इंडस्ट्री.
We all think that electric vehicle will make India carbon neutral, but let me tell you that hydrogen fuel has far more potential to make India carbon neutral, क्योंकि ट्रांसपोर्ट सेक्टर में इसका यूज बहुत ज्यादा एक्सटेंसिवली किया जा सकता है. एंड ऑल्सो इंडिया विल नॉट हैव टू रिलाई ऑन द ह्यूज अमाउंट ऑफ इम्पोर्ट्स ऑफ रेयर अर्थ मेटल्स दैट आर यूज इन मेकिंग अप द बैटरीज ऑफ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स इन इंडिया. तो इट हैज ट्रिमेंडस स्कोप, हाइड्रोजन हैज ट्रिमेंडस स्कोप टू मेक द ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री कार्बन न्यूट्रल, एंड दैट इज वाई नो दिस हाइड्रोजन नेशनल हाइड्रोजन मिशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर आर कंट्री. तो गेल हैज बीन एक और इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट ये है दैट गेल हैज बीन ब्लेंडिंग अप टू 2% ऑफ हाइड्रोजन इन नेचुरल गैस इन सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क. सो दिस प्रोसेस ऑफ ब्लेंडिंग ऑफ हाइड्रोजन 2% हाइड्रोजन इन नेचुरल गैस, इट वुड मीन वॉट? 2% ब्लेंडिंग ऑफ हाइड्रोजन इन नेचुरल गैस इज द प्रोसेस ऑफ गैसिफिकेशन. सो बेसिकली इट एम्स टू मेक इंडिया अ ग्लोबल हब फॉर द प्रोडक्शन. सो ये सारे फैक्ट्स हैं इम्पॉर्टेंट. हाइड्रोजन क्या एक क्लीन फ्यूअल सेल है. इट प्रोड्यूसेस वाटर ऑन कंबस्शन एंड दस हैज ग्रेट पोटेंशियल टू मेक इंडिया कार्बन न्यूट्रल. सो दिस वॉज इट टू नो अबाउट इट. नेशनल हाइड्रोजन मिशन के बारे में आप और अच्छे से पढ़ लीजिएगा. इट विल बी देयर ऑन द पीआईबी वेबसाइट. ऑल दो आई वट एवर आई हैव टोल्ड यू इज सफिशियंट एंड रेलिवेंट इनफ. ऑल्सो ऑल्सो नो दैट देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ हाइड्रोजन. तो ग्रीन हाइड्रोजन भी एक टाइप है. ब्लू हाइड्रोजन, ब्राउन हाइड्रोजन एंड ग्रे हाइड्रोजन आर ऑल्सो वेरियस टाइप्स डिपेंडिंग कि इलेक्ट्रोलिसिस का प्रोसेस कैसे कंडक्ट कराया जाता है. रेन्यूएबल एनर्जी इज यूज इन द प्रोसेस ऑफ इलेक्ट्रोलिसिस टू प्रोड्यूस हाइड्रोजन, इट इज ग्रीन हाइड्रोजन. अगर नेचुरल गैस यूज करके इलेक्ट्रोलिसिस के प्रोसेस से हाइड्रोजन प्रोड्यूस किया जा रहा है, इट इज ब्लू हाइड्रोजन एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ. आई हैव डिस्कस्ड एट डिटेल इन डिटेल अबाउट दिस प्रोग्राम इन माई प्रीवियस वीडियोज. वॉट इज द टारगेट ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन इन टर्म्स ऑफ कार्गो सप्लाई? कार्गो सप्लाई में मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन का टारगेट क्या है? यू हैव 13 मिलियन मेट्रिक टन, 10 मिलियन, 20, 15 एंड कार्गो सप्लाई वी विल टॉक एट लेंथ अबाउट इट. अभी एक एयर इंडिया कार्गो फोरम कंडक्ट करवाया गया है. एयर कार्गो फोरम ऑफ इंडिया 10 मिलियन मेट्रिक टन इज द टारगेट ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन इन टर्म्स ऑफ कार्गो सप्लाई. द एम ऑफ द फोरम वॉज विजन 2030 स्टिम्युलेटिंग स्केलिंग एंड स्टीयरिंग एयर कार्गो. तो जब पैंडेमिक का टाइम पीरियड आया था तो ग्लोबल सप्लाई चेन वॉज द वर्स्ट हिट एंड सरप्राइजिंगली द इंडियन कार्गो इंडस्ट्री इट यू नो एमर्ज्ड बाय लीप्स एंड बाउंड्स टू ग्रो टू बिकम द स्ट्रॉन्गेस्ट इंडस्ट्री इन द ग्लोबल सप्लाई वैल्यू चेन. तो इसी के लिए यू नो इंडियन कार्गो सेक्टर हैव बीन एक्सपीरियंसिंग अ रैपिड ग्रोथ रेट. कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट 9 to 10% सिंस द ईयर 2013 एंड 14. एंड ऑल्सो इंडिया के जो कार्गो रेवेन्यूज हैं दे स्टैंड एट ₹2,000 करोड़ विथ 3.1 मिलियन मेट्रिक टनेज हैविंग अ CAGR ऑफ 13%. सो दिस वॉज अबाउट द कार्गो इंडस्ट्री ऑफ इंडिया. एयर कार्गो फोरम ऑफ इंडिया इट केम इन टू फॉर्मेशन इन द ईयर 2012. तो जितने भी कार्गो इंडस्ट्रीज रिलेटेड टू एयरलाइंस इंक्लूडिंग फ्रीट कार्गो लॉजिस्टिक सप्लाई चेन्स, इन सबका एक एसोसिएशन फॉर्म हुआ एंड दैट एसोसिएशन ऑफ स्टेक होल्डर्स हु आर इन्वॉल्व इन कार्गो सप्लाई दे फॉर्म द एयर इंडिया फोरम, एयर कार्गो फोरम ऑफ इंडिया इन 2021. सो ये सारे एस्पेक्ट्स हैं. Of course, this is very, very important. This is very important. He is spending 90. The government of India plans to spend 98,000 crore over 4 years in the cargo industry. इस अमाउंट को अगर ब्रेक डाउन किया जाए तो 62,000 crore will be spent by the private sector and government sector will contribute 36,000 crore. 36,000 crore कौन इन्वेस्ट करेगा? एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया. इसमें 42 ब्राउन फील्ड एयरपोर्ट्स को डेवलप किए जाएंगे, 3 ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट्स, राइट? एंड ऑफ कोर्स जो 3 ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट्स जो
जो सेटअप किए जाएंगे इनके नाम याद रखना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है. द थ्री ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट्स दैट विल बी सेटअप बाय द एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया फॉर द पर्पज ऑफ डेवलपिंग कार्गो विल बी सेटअप इन नवी मुंबई. दे विल बी सेटअप इन नवी मुंबई, मोपा एंड जेवार. राइट, सो प्राइवेट सेक्टर विल ऑल्सो एक्सपैंड सेवन एग्जिस्टिंग ब्राउन फील्ड एयरपोर्ट्स. सो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस था और बहुत ही इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल इस कॉन्फ्रेंस ने जो यूज़ किया है. इट इज़ अ बिट अनरिलेटेड बट इट हाईलाइट्स द इम्पॉर्टेंस ऑफ गिविंग एयरलाइन कनेक्शन टू रिमोट पार्ट्स ऑफ द कंट्री. यू नो बाय गिविंग एयरलाइन एग्रीकल्चर टू एविएशन सेक्टर कैन गिव अ ह्यूज बूस्ट टू यू नो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड ग्रोथ इन आर कंट्री. अगर एयरलाइन का कनेक्शन रिमोट एरियाज ऑफ द कंट्री तक यू नो आउटरीच उसका बढ़ सके. फॉर एग्जाम्पल द कॉन्फ्रेंस इट साइटेड एग्जाम्पल ऑफ जैकफ्रूट फ्रॉम त्रिपुरा. जैकफ्रूट फ्रॉम त्रिपुरा इज बींग एक्सपोर्टेड टू यूके एंड जर्मनी. Assam से lemon and king chilies are being exported to London. So this is what? This is a direct agriculture to aviation connect. So ये छोटा सा example है. If the air connectivity is provided to the remotest parts of our country, a lot of small businesses and MSME sectors and agriculture will be able to supply products to different parts of the world. So all these factors are there. Moving on to the next question. So this again very small minor point but sort of important. ये जो ASFI का forum conduct करवाया गया था, where was it conducted? Do find it out and let me know in the comments below. Moving on to the next question we have, which initiative has been launched by the Minister of Housing and Urban Affairs to increase the use of low flow tap and fixtures? Low flow taps basically are water saving taps. They give the users an illusion that there is more water is flowing from the tap, but actually what they do is they mix air with water to give the illusion of increased volume of water, but actually mein ho kya raha hai, less water is being consumed and there is water saving. So agar aapko low flow tap ka meaning pata hai to you will know that ye initiative kis purpose se launch kiya gaya hai. So of course the names are very confusing. If you know about Nikshay portal that is related to tuberculosis, so your option automatically eliminate ho gaya. Then you also know about Sanchay, then also ye option automatically eliminate ho gaya. You have options Swadesh, Bharat and Sanrakshan tap. Sanrakshan tap does not make any sense, right? So this also may be eliminated, but please don't use these techniques out of thin air. They can be right, they can be wrong. Just giving you a hint. अगर आपको approach भी करना है last में, अगर कोई question you know left out हो रहा है and then you can afford to make this guess, then only go by it. The correct answer here is Bharat Tap. Bharat Tap initiative will be launched by the Urban Affairs and Petroleum and Natural Gas Minister Hardeep S. Puri. प्लम्बिक्स इंडिया बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्लम्बिंग एंड वाटर फिटिंग एंड फिक्सचर्स का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस है जो कि प्लम्बिक्स इंडिया मिशन वॉज अ थ्री डे एग्जिबिशन दैट वॉज कंडक्टेड एट प्रगति मैदान इन न्यू डेली. सो बेसिकली द एग्जिबिशन एम्ड फॉर प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज रिलेटेड टू प्लम्बिंग वाटर एंड सैनिटेशन इंडस्ट्री. सो एम क्या है प्लम्बिक्स इंडिया का? टू डिस्ट्रीब्यूट लो फ्लो टैप्स एंड फिक्सचर्स, सैनिटरी वेयर एट स्केल्स एंड रिड्यूस वाटर कंजम्पशन एट सोर्स टू सेव अप्रॉक्सीमेटली 40% ऑफ वाटर. सो बेसिकली जो लो फ्लो टैप्स एंड फिक्सचर्स है, मेन चीज क्या है? BIS स्टैंडर्ड अप्रूव्ड जितने भी प्लम्बिंग फिक्स्चर्स हैं, वाटर सेविंग प्लम्बिंग फिक्स्चर्स हैं, उनको प्रमोट करने का बहुत ही इंपॉर्टेंट ये एक इनिशिएटिव है. इट इज़ अ थ्री डे मिशन एंड इट इज कंडक्टेड अंडर द एजेस ऑफ अमृत 2.0 एंड ऑफकोर्स स्वच्छ भारत मिशन. सैनिटेशन बहुत बहुत ज़रूरी है, वाटर सेविंग बहुत बहुत ज़रूरी है. सो उसी के रिगार्डिंग ये एक इनिशिएटिव लॉन्च हुआ है. इसी प्लम्बिक्स मिशन के अंडर ही नारेत को माही
नारेथ को माही लॉन्च्ड एन इनिशिएटिव अंडर प्लम्बेक्स मिशन विद द नेम निर्मल जल प्रयास. निर्मल जल प्रयास इनिशिएटिव वॉज लॉन्च्ड एट प्लम्बेक्स एग्जिबिशन दैट एम्स टू सेव 500 लीटर्स ऑफ वाटर एनुअली. एनुअली 500 लीटर्स ऑफ वाटर सेविंग्स का इसका एम है टू एनकरेज बिल्डर्स टू मूव टूवर्ड्स नेट जीरो वाटर. वेयर इज इंडियाज फर्स्ट अमृत सरोवर लोकेटेड? आई गेस ये क्वेश्चन हम लोग पहले भी अपने करेंट अफेयर्स के सेशन में डिस्कस कर चुके हैं. अमृत सरोवर इज लोकेटेड इन द पटवाई ग्राम पंचायत इन रामपुर डिस्ट्रिक्ट. अमृत सरोवर बहुत ही इंपॉर्टेंट मिशन है, बहुत सारे स्टेक होल्डर्स इसमें इन्वॉल्व हैं एंड द मिशन बेसिकली एम्स टू रिस्टोर पॉन्ड इकोनमी, रिस्टोर द पॉन्ड्स इन वेरियस ग्राम पंचायत्स एंड वेरियस डिस्ट्रिक्ट्स अक्रॉस इंडिया. तो यूजुअली मिनिमम 1 एकर ऑफ लैंड विल बी कन्वर्टेड इनटू पॉन्ड एंड वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ऑफ 10,000 क्यूबिक मीटर. 10,000 क्यूबिक मीटर ऑफ वाटर होल्डर कैपेसिटी विल बी जनरेटेड बाय 1 एकर ऑफ इन दैट 1 एकर ऑफ लैंड एंड एज मेनी एज 50,000. इसका एम क्या है? टू रीस्टोर 50,000 पॉन्ड्स, टू रीस्टोर 50,000 पॉन्ड्स ऑल ओवर द कंट्री स्पैनिंग अक्रॉस वेरियस डिस्ट्रिक्ट्स ग्राम पंचायत. इसी में सबसे पहला अमृत सरोवर के अंदर पटवाई पॉन्ड को रिस्टोर किया गया है यूजिंग द हेल्प ऑफ कम्युनिटी पार्टिसिपेशन, स्कूल चिल्ड्रन, एग फार्मर्स एंड एवरी वन. सो अर्लियर अ लेक दैट वॉज फिल्ड विथ फिल्थ एंड गार्बेज इज नाउ अ क्लीन पॉन्ड. इस क्लीन पॉन्ड में टूरिज्म होता है. वो क्लीन पॉन्ड सर्व्स एज अ स्टेबल सोर्स ऑफ इरीगेशन फॉर फार्मर्स इन द विलेज. सो रिस्टोरिंग पॉन्ड इज वेरी वेरी क्रूशल नॉट ओनली फॉर द सेक ऑफ एनवायरमेंट बट ऑल्सो सच प्रोजेक्ट्स जनरेट अ लॉट ऑफ एम्प्लॉयमेंट एंड ऑल्सो एनश्योर्स अ रेगुलर स्टेबल सोर्स ऑफ इरीगेशन टू ऑल द फार्मर्स. सो भास्कर आचार्य नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस एप्लीकेशन एंड जियो इन्फॉर्मेटिक्स हैव बीन एंगेज्ड एज अ टेक्निकल पार्टनर. और मिशन अमृत सरोवर के जो एक कोई पर्टिकुलर मिनिस्ट्री नहीं है बट बहुत सारी मिनिस्ट्रीज इसके अंडर हैं जो कोलैबोरेट करके इसको इम्प्लीमेंट करती है इंक्लूडिंग रूरल डेवलपमेंट, जल शक्ति, कल्चर, पंचायती राज, एनवायरनमेंट एंड बिसाग एंड एज वी राइट नाउ जस्ट डिस्कस्ड. सो दिस इज द सिग्निफिकेंस ऑफ इट. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, वी हैव नेशनल साइबर फोरेंसिक लैब कहाँ पे लोकेटेड किया गया है? अभी अभी यूनियन होम मिनिस्टर मिस्टर अमित शाह हैज इनॉग्रेटेड नेशनल साइबर फोरेंसिक लैब इन द सिटी ऑफ हैदराबाद. हैदराबाद में इसको इनॉग्रेट किया गया है एज सेंट्रल फोरेंसिक साइंस लैब कैंपस दैट इज लोकेटेड इन हैदराबाद. सो 21st सेंचुरी का सबसे बड़ा चैलेंज है साइबर सेफ्टी एंड दिस इज़ वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट. ऑल्सो बहुत सारे स्टेट गवर्नमेंट्स ने भी साइबर सिक्योरिटी एंड साइबर सेफ्टी से रिलेटेड बहुत सारे इम्पॉर्टेंट इनिशिएटिव्स लिए गए हैं. इसी से रिलेटेड एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको दे सकती हूँ. साइबर डोम हैज़ ऑल्सो बीन एस्टैब्लिश्ड बाय द केरला पुलिस. केरला पुलिस ने साइबर डोम इस्टैब्लिश किया है फॉर साइबर सेफ्टी, फॉर द पर्पज ऑफ साइबर सेफ्टी. बट नाउ लेट्स टॉक अबाउट NCFL. NCFL में बहुत सारा स्टेट ऑफ द आर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड किया जाएगा, स्पेशली मोबाइल फोन एम्बेडेड सिस्टम एग्जामिनेशन यूनिट, डिजिटल स्टोरेज मीडिया एग्जामिनेशन यूनिट, डिजिटल फॉरेंसिक यूनिट एंड क्राइम सीन यूनिट. ऑल दीज यूनिट्स विल बी एस्टैब्लिश्ड. दे विल मेक इन्वेस्ट क्राइम साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशंस. दे विल एड अ लॉट इन साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एंड रेजोल्यूशन ऑफ केसेस. सो ये उसके लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है. डू रिमेंबर इट इज़ इन हैदराबाद. एंड ऐसे भी बहुत सारे स्टेट गवर्नमेंट्स के छोटे छोटे इनिशिएटिव्स हैं. डू सर्च अबाउट इट, डू राइट अबाउट सम ऑफ द फ्यू इनिशिएटिव्स बाय स्टेट गवर्नमेंट्स डाउन इन द कॉमेंट्स बिलो. वन सच एग्जाम्पल आई हैव टोल्ड यू इज साइबर डोम दैट इज बींग एस्टैब्लिश्ड बाय द केरला पुलिस. Which of the following statements are true with regards to गति शक्ति संचार पोर्टल? गति शक्ति के बारे में अगर आपको थोड़ा सा नॉलेज होगा तो यू विल नो PM गति शक्ति इज अ स्कीम दैट वॉज लॉन्च्ड अ फ्यू ईयर्स अगो
And it is related to that only. And by संचार you understand संचार का मतलब अगर आप जानते हो तो आप easily options को eliminate करके correct answer choose कर सकते हो. संचार would mean what? Communication. It is related to communication. It is not related to speed. गति शक्ति से आप गति शक्ति पढ़ के आप confuse मत हो जाना. Consider संचार. You know that is how you can break down the meaning of the words to arrive at the correct answer sometimes. बहुत इजी भी होता है, समटाइम्स ट्रिकी भी होता है, इट मे वर्क आउट. सो करेक्ट आंसर हियर इज इट हैज बीन लॉन्च्ड फॉर लेइंग डाउन ऑप्टिक फाइबर एंड टावर इंस्टॉलेशन. तो व्हाट इज इट अबाउट, व्हाट इज इट एक्चुअली अबाउट? मिनिस्टर ऑफ टेलीकॉम मिस्टर अश्विनी वैष्णव, हु इज ऑल्सो द यूनियन मिनिस्टर ऑफ सिविल एविएशन, ही हैज लॉन्च गति शक्ति संचार पोर्टल. इट विल सेंट्रलाइज एंड स्पीड अप अप्रूवल्स फॉर लेइंग ऑफ फाइबर एंड टावर इंस्टॉलेशन, boosting the upcoming rollout of 5G, boosting the upcoming 5G rollout. तो ये सिर्फ 5G rollout में ही help नहीं करेगा, but rural areas में universal and equitable access of broadband को भी के लिए भी ये बहुत ज़्यादा important है. Of course, ease of doing business में ये promote करेगा, ease of doing business को ये promote करेगा in the telecom industry. And also इसी से related भारत नेट एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रोजेक्ट है. दैट इज ऑल्सो रिलेटेड टू लेइंग डाउन ऑफ ऑप्टिक फाइबर केबल्स इन ऑल द 2.5 लाख ग्राम पंचायत ऑफ द कंट्री विद 100 Mbps ऑफ स्पीड. भारत नेट प्रोजेक्ट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड रिलेटेड टू गति शक्ति पोर्टल. एम दोनों का सेम है, फॉर यूनिवर्सल एक्सेस ऑफ ब्रॉडबैंड सर्विसेज नंबर वन, नंबर टू for improving the ease of doing business in the telecom industry, and number three 5G rollout ko support karna. So ye centralized, do remember the key fact, it is a centralized right of way approval, which means that clearances and permits ki jo zarurat hoti hai to that are required by the industry players, that will be made very very easy and frills free by introducing centralized right of way approvals, जो कि इस एमसीक्यू का, जो कि इस इनिशिएटिव का मेन या फिर सेंट्रल पार्ट है. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट वेरी वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, स्काई ब्रिज 721 कहाँ पे लोकेटेड है? स्काई ब्रिज 721 इज द वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट सस्पेंशन ब्रिज दैट इज जस्ट बीइंग क्रिएटेड इन चेक रिपब्लिक. चेक रिपब्लिक लैंड लॉक्ड सेंट्रल यूरोपियन कंट्री है, लैंड लॉक कंट्री है इन यूरोप. That is bordered by Australia, Germany, Poland and Slovakia. Czechoslovakia के बारे में आपने आपको पता ही होगा. Now Slovakia and Czech Republic are two different countries. Czech का capital is Prague and 720 meter long suspension bridge is being opened for tourists now. 150 meters longer than Nepal's Baglung Parbat footbridge. ये नेपाल का बैगलंग पर्वत फुटब्रिज है, दैट इज 154 meters longer एंड गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड फॉर लॉन्गेस्ट सस्पेंशन फुटब्रिज. सो दीज आर ऑल सम इश्यूज दैट आर देयर. नेपाल का जो बैगलंग पर्वत फुटब्रिज है ये पहले था गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में. ऑफकोर्स दिस न्यू वर्ल्ड लार्जेस्ट सस्पेंशन फुटब्रिज विल बी ओवरटेकिंग इट. सो ऑल दीज फैक्ट्स आर देयर. Of course, Jeniski Mountains. Yes, that's what I was trying to remember. ये जो footbridge आप देख रहे हो Czech Republic में, just found it very interesting. That is why I'm sharing with you. Now, don't ask about its relevance for the exam. No, it's not relevant for the exam. But also, you should be naturally curious, right? You should be knowing about these facts. You should be knowing about these small issues, about the geographical locations. Jeniski Mountains कहाँ पे हैं? You should know that it is in Czech Republic. If you are talking about this bridge, you should be able to talk about the Jeniski Mountains, जहाँ पे ये suspension bridge को install किया गया है. Moving on to the next question, we have Central Board of Direct Taxes has made it mandatory to either use PAN or Aadhaar for depositing or withdrawing over how much amount in a financial year or opening a current account. So Central Board of Direct Taxes ने guidelines issue करा है
to either use PAN or Aadhaar for depositing or withdrawing. How much amount? The correct answer here is rupees, an amount of rupees 20 lakh in a financial year. So basically, this is not only restricted to current account, but it also includes a cash credit account. It also includes a cash credit account, a bank, or a post office account. राइट तो ये पैन यूज करेगा आधार कार्ड यूज करेगा फॉर डिपॉजिटिंग और विड्रॉइंग रुपीज 20 लाख इन अ फाइनेंशियल ईयर. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज कब ऑब्जर्व किया जाता है? यू ऑल मस्ट ऑलरेडी बी नोइंग दिस आंसर. मे 15th इज बीइंग सेलिब्रेटेड और ऑब्जर्व्ड एज द इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज विद द थीम फैमिलीज एंड अर्बनाइजेशन. अर्बनाइजेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट फेनोमिना है. वाई? बिकॉज द वर्ल्ड टुडे इज विटनेसिंग लार्ज स्केल मास अर्बनाइजेशन ऑफ पीपल. तो बेसिक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं जैसे पॉवर्टी इराडिकेशन हो गया आपका, गुड हेल्थ एंड वेलबींग ऑफ पीपल, मेकिंग सिटीज लिवेबल, क्लीन, हाइजीनिक, सस्टेनेबल डेवलपमेंट ओवरऑल. तो उन सारे एस्पेक्ट्स का वन ऑफ द सेंटर पीस इशू है आपका अर्बनाइजेशन. इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. इंडिया में ही कितने सारे मिलियन प्लस सिटीज हैं. स्मार्ट सिटी ऑर्गेनाइज स्मार्ट सिटी मिशन ही इसके लिए लॉन्च किया गया है टू मेक इंडियन सिटीज मोर लिवेबल, मोर स्मार्ट एंड मोर सस्टेनेबल. सो इसीलिए इंटरनेशनल फैमिली डे 2022 का थीम है फैमिली एंड अर्बनाइजेशन. Moving on to the last but very interesting question of the day. India's men's team has won its first ever Thomas World Cup in Thailand. Thomas World Cup badminton ka bahut hi important world cup hai jo ki you know conduct karwaya jata hai. And which team was defeated by India in this tournament? You have to answer the question. You have options: China, Indonesia, Thailand, Philippines and Japan. Jaldi se answer kariye so that we can learn more about it. थाईलैंड में थॉमस कप कंडक्ट करवाया गया था. राइट सो विच टीम डिड इंडिया डिफीट? इट डिफीटेड इंडोनेशिया. इंडोनेशिया को डिफीट करके इंडिया ने पहला एवर थॉमस वर्ल्ड कप जीता है जिसके विनर्स के नाम आप पढ़ लीजिए. बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये. फर्स्ट एवर थॉमस वर्ल्ड कप कैन डेफिनेटली कम इन द एग्जाम. ऊबर कप थॉमस कप का इक्विवेलेंट है वुमेन्स चैंपियनशिप ऊबर कप, जो कि इंडिया ने आज तक शायद कोई ऊबर कप नहीं जीता है. प्लीज कंफर्म इट. साउथ कोरिया ने सेकंड ऊबर कप जीता है फॉर 2022 और थॉमस कप जीता है इंडिया ने. ये आप याद रखिएगा. और ये इंडिया का पहला एवर थॉमस कप है जिसके विनर्स हैं किदंबी श्रीकांत, सात्विक साईराज, रंकी रेड्डी, चिराग शेट्टी एंड लक्ष्य सेन. So all these facts were there. This very very important news. Why? Because it's the first Thomas World Cup that is being won by India. So this was it for today's session. I hope you all enjoyed the session. I hope the session was insightful. Please keep revising. Please ask doubts. Get your queries resolved. Write down your queries in the discussion forum. Our mentors are there to help you. Do check out our descriptive crash course and. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. इस पीपीटी का पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल में अवेलेबल करा दिया जाएगा. द लिंक टू आवर टेलीग्राम चैनल इज गिवन डाउन इन द डिस्क्रिप्शन बिलो. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड सी यू इन द नेक्स्ट सेशन. बाय बाय.